السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون يا أيها الناس اے لوگو قد جاءتكم موعظة من ربكم تمہارے پاس تمہارے مالک تمہیں پیدا کرنے والے تمہیں پالنے والے کی جانب سے ایک نصیحت والا پیغام آیا ہے وشفاء لما فی الصدور جو نصیحت بھی ہے اور دل کی تمام بیماریوں کے لیے شفا اور علاج بھی ہے وَهُدًى وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ یہ عام لوگوں کے لیے ہر کافر مسلمان کے لیے نصیحت ہے دل کے امراض کی شفا ہے لیکن اہل ایمان کے لیے ہُدًى وَرَحْمَةٌ یہ منبع ہدایت ہے دنیا کیسے گزارنی ہے زندگی کیسے گزارنی ہے اس کے لیے یہ قرآن حکیم منبع ہدایت ہے ورحمہ اور رب ذوالجلال کی خالق و مالک کی رحمتوں کے حصول کا ذریعہ ہے قل بفضل اللہ وبرحمتی اے نبی یا فرما دیجئے یہ سب کچھ اللہ کا فضل ہے یہ قرآن حکیم کا نزول اسے ہدایت اور رحمت بنانا یہ اللہ کا فضل ہے اور اس کی مہربانی ہے فَبِذَلِكَ فَلْيَفْرَحُ یہ اللہ کا فضل حاصل کر کے خوش ہو جاؤ یہ اس چیز سے بہتر ہے وَخَيْرُ مِمَّا يَجْمَعُونَ جو دنیا کے لوگ یہ دنیا دار مال جمع کرتے ہیں دنیا کی دولت جمع کرتے ہیں ان ساری دولت سے بہتر یہ رب کا فضل ہے رب کی رحمت ہے جو اسے حاصل کر لے اس کے برابر کے اور چیز نہیں ہو سکتی آج کی یہ تقریب سعید ہمارے ان نونہالوں کے نام ہیں جو آج رب ذوالجلال کے کلام پاک کو اپنے سینے میں جمع کر کے بڑی خوشی کا اظہار کر رہے ہوں گے جن کے دل میں خوشی ہوگی دل و دماغ میں خوشی ہوگی مسرت ہوگی کہ آج ہمیں یہ اعزاز حاصل ہوا کہ ہم نے اس خالق و مالک کے کلام کو یاد کیا ہم اس کے حافظ بن گئے ہیں حافظ بھی بن گئے ہیں محافظ بھی بن گئے ہیں وہ کلام جو اس کائنات کی بہترین کلام ہے جس طرح رب ذوالجلال کو اس کائنات پہ فوقیت فضیلت برتری حاصل ہے اس کائنات میں رب جیسا کوئی نہیں ہے وہ بے مثال ہے بے نظیر ہے اسی طرح رب کا کلام بھی اس کائنات کے کلاموں میں سب سے افضل ہے سب سے بہترین ہے اس کلام کی قرآن حکیم کوئی نظیر نہیں ہے کوئی مثال نہیں ہے یہ بھی مثال ہے آج ان عزیزوں نے ان نونہالوں نے اس قرآن حکیم کو اس کائنات کی بہترین کلام کو اپنے سینے میں محفوظ کیا ہے خوشی محسوس کر رہے ہیں مسرت محسوس کر رہے ہیں اور وہ اساتذہ جنہوں نے ان بچوں کو تیار کیا انہیں حافظ قرآن بنایا آج ان کی بھی نہایت خوشی کا دن ہے ان کے ثمر کا ان کے پھل کا لوگوں کے سامنے مشاہدہ ہے کہ ان اساتذہ نے کس قدر محنت کے ساتھ ان عزیز بچوں کو حافظ قرآن بنایا ہے آج ان کے ماں باپ بڑے خوش ہوں گے ان بچوں کے ماں باپ بڑے خوش ہوں گے کہ رب نے انہیں یہ سعادت عطا کی ہے یہ اعزاز عطا کیا ہے
कि उनके बच्चे हाफिज़े कुरान बन गए हैं। वो कुरान जो इस कायनात की हिदायत के लिए, इस कायनात के लिए रब की रहमत बन के आया है, हिदायत बन के आया है, आज हमारे बच्चे उस कुरान के हाफिज बन गए हैं। इन माँ बाप के दिलों में भी बड़ी खुशी होगी, और हम सब लोग जो यहाँ जमा हैं, हमें भी नहायत खुशी है कि हमारे ये अजीज, हमारे ये बच्चे हाफिज कुरान बने हैं। जब हम इतनी खुशी का इजहार कर रहे हैं, तो इससे ज्यादा खुशी उस रब्बे जुलजलाल को रही होगी जिसका कुरान, जिसका कलाम इन बच्चों ने याद किया है। ये खुशी हमारी है जो हम महसूस कर रहे हैं, जिसका इजहार कर रहे हैं, लेकिन वो रब जिसके कलाम को याद किया गया, जिसके कलाम को सीनों में महफूज किया गया, वो किस कदर खुश होगा आज कि मेरे इन बंदों ने किस तरह अपने बच्चों को आमादा किया कि मेरे कलाम को याद करें, इसको हिफ्ज करें। इन उसाज़ा ने मेहनत की, आज वो रब इन बच्चों पर भी, इनके उसाज़ा पर भी, इनके माँ बाप पर भी, और उन तमाम लोगों पर जो इस सुफा कुरान अकेडमी की तमीर और तरक्की के लिए मामलत कर रहे हैं, उन सब से राजी हो रहा है, उनके साथ खुशी का इजहार कर रहा है। ये वो कलाम है जो पूरी इंसानियत के लिए हिदायत के बायस है। काफिर हो, मुसलमान हो, जो भी इस कुरान को मानता है, कुरान की हिदायत को अपनाता है, अगर काफिर भी इसकी हिदायत को अपनाता है, उस काफिर की दुनिया समझ जाती है। ऐसी हिदायत है, ये खास नहीं है मुसलमानों के लिए, सबके लिए है। या यूहन्नास, ऐ लोगों, तुम्हारे पास रब की तरफ से नसीहत आई थी। ये पूरी इंसानियत के लिए हिदायत है, जो काफिर कौम भी कुरान की हिदायत को अपनाती है, उनकी दुनिया कामयाब हो जाती है, लेकिन मकसद दुनिया की कामयाबी नहीं है, मकसद आखिरत की कामयाबी है। और ये कामयाबी उन्हें हासिल होगी जो मोमिन हैं, अहले ईमान हैं, कुरान पर और कुरान नाजिल करने वाले और जिस पे कुरान नाजिल हुआ है, इन सब पर ईमान लाने के बाद फिर कुरान को अपनाते हैं, उनकी दुनिया भी संवरती है, उनकी आखिरत भी संवरती है, उनकी दुनिया भी बेमिसाल हो जाती है और उनकी आखिरत भी बेमिसाल हो जाती है। और इसकी बेहतरीन मिसाल, ये महज दावा नहीं है कि कुरान की बदौलत किसी इंसान को या किसी कौम को तरक्की मिलती है, महज दावा नहीं है, बल्कि रब्बे जुलजलाल ने पूरी कायनात के सामने सहाबा किराम की जमात को बतौर नमूना पेश कर दिया कि ये वो लोग हैं जिन्हें तुम भी जानते थे कि अपने जमाने की बदतरीन कौम है, जो इस कुरान के नजूल से पहले चोर थे, डाकू थे, शराब के रसिया थे, इंसानी खून बहाते थे, इंसानी इज्जतों को लूटते थे, उनके नजदीक कोई इंसानियत नहीं थी, इस पूरी दुनिया की अकवाम में सबसे बदतरीन कौम थे वो अरब, जिनमें रब्बे जुलजलाल ने अपना आखिरी नबी भेजा और ये कुरान नाजिल किया। इस कुरान के नजूल से पहले वो एक बदतरीन कौम थी, लेकिन इस कुरान को जब सीने से लगाया, इस कुरान को समझा, इस पे ईमान लाने के बाद इसकी हिदायत को समझा, अपनी जिंदगी पे नाफिज किया, तो वो जो कल चोर और डाकू थे, पूरी दुनिया के कायद बन जाते हैं, रहनुमा बन जाते हैं, हुक्मरान बन जाते हैं, जिनकी हुक्मरानी आज भी बतौर मिसाल पेश की जाती है। आज पूरी दुनिया मुसलमानों के इन हुक्मरानों को आइडियल समझती है। हजरत उमर फारूक जैसा कोई कायद रहनुमा नहीं हुआ, आज काफिर भी उमर फारूक के ला को अपने मुल्कों में नाफिज कर रहे हैं। उमर ला के नाम से वो कानून जो हजरत उमर ने मुसलमानों पे नाफिज किया था, आज उमर ला के नाम से ये काफिर मुल्क भी अपने मुल्कों में उसको नाफिज कर रहे हैं। ये क्या चीज थी? ये कुरान था, कुरान का नूर था, कुरान की हिदायत थी। जब इस अरब मुआशरे ने इस कुरान से हिदायत में उसके मुताबिक अपने आप को तब्दील कर लिया, तो फिर ये इस दुनिया के लिए कायद बन गए, रहनुमा बन गए, लीडर बन गए। फरमाया करते थे कि लोगों, जब मैं मुसलमान नहीं हुआ था, मेरा बाप खताब मुझे कहा करता था, उमर तुम क्या करोगे, तुम्हें कोई काम आता ही नहीं,
मैं तुम्हें ऊंट देकर बेचता हूँ, जाओ से जंगल में ले जाओ, इनको चरा के लाओ, लेकिन शाम को ऊंट भूखे वापस आ जाते। तुम कोई काम जानते नहीं हो, कोई काम कर सकते नहीं हो। मुझे मेरा बाप डांटा करता था, क्या उमर तुम किस निकम्मे इंसान हो, तुम किसी काम के इंसान नहीं हो। लेकिन देखो लोगों, कल वो उमर जो ऊंट चराना नहीं जानता था, ऊंट चराने के लिए जंगल में ले जाता, शाम को ऊंट भूखे आ जाते थे, आज वो उमर इस कुरान की बदौलत, जब से हमने कुरान को सीने से लगाया, हमने कुरान को पढ़ा, कुरान को समझा, आज ऊंट नहीं, जानवर नहीं, इस दुनिया के 22 लाख मुरब्बा जमीन पर मैं इंसानों को चला रहा। ये क्या चीज थी? ये कुरान की वो हिदायत थी। जब इसे इख्तियार किया, जिस शख्स ने भी इसे इख्तियार किया वो एक बेमिसाल शख्सियत बन जाता है। जिस कौम ने इस कुरान को अपने सीने से लगाया वो कौम बेमिसाल कौम बन जाती है। आज तक सहाबा कराम जैसी, खुलाफाए राशिदीन जैसे कायदीन कोई कौम पेश नहीं कर सकी, और क्यामत तक इन खुलाफाए राशिदीन, इन खुलाफा की तरह और सहाबा कराम की जमात की तरह कोई जमात और पैदा नहीं होगी। ये रब का वादा है कि जो भी इस कुरान को, मेरे कुरान को, मेरी हिदायत को इख्तियार करेगा, मैं उसे दुनिया में इज्जत दूंगा, आखिरत भी उनको कामयाबी दूंगा। इन्नल्लाह यरफा बिहाज़ल किताब अक़वामा व यज़ा बिही आखरीन। वो रब इस कुरान की बदौलत बहुत सी कौमों को उरूज पे ले जाता है। वो कौम अरब लोग जो कुछ नहीं थे, कबाइल में बटे हुए थे, कोई ताकत नहीं थी, लेकिन जब इस कुरान को अपनाया, कुरान पर ईमान लाए, कुरान पर अमल किया, तो फिर अपने दौर की सुपर पावर रोम और फारस को तह ते करते हुए, उनको अपने पांव की ठोकर से गिराते हुए पूरी जमीन पर अपनी हुकूमत को कायम करते। ये इन्नल्लाह यरफा बिहाज़ल किताब अक़वाम, रब ताला इस कुरान की वजह से कौमों को अरूज देते हैं, तरक्की देते हैं, कौमें बहुत बुलंद हो जाती हैं। लेकिन जब कोई कौम इस कुरान पे ईमान लाने के बाद इसको छोड़ देती है, इसे पसे पुश डाल देती है, इससे बेवफाई करती है, यज़ो भी आखरीन, वो कौमें जिस कुरान पर ईमान लाने के बाद इसको छोड़ दें, इसे हिदायत न लें, वो रब उन कौमों को जलील कर देता है, रुसवा कर देता है। और ये आपके सामने मिसाल मौजूद है। जब सहाबा किराम, ताबईन इज़ाम, तबा ताबईन इस कुरान को सीने से लगाए रखे, कामयाब हुए, उनकी हुकूमत फैलती गई, लेकिन जूं ही मुसलमानों ने इस कुरान को छोड़ दिया, और आज तक हम कुरान को छोड़े हुए, आज मुसलमान दुनिया में जलील तरीन कौम बन चुकी है। आज बहसियत मुसलमान कौम के हमारा कोई वकार नहीं है, कोई इज्जत नहीं है, दुनिया में हमें इज्जत की निगाह से नहीं देखा जाता। क्या वजह कि हमने रब के कलाम को मानकर, इस पे ईमान लाकर इससे हिदायत नहीं ली, अपनी जिंदगियों को कुरान के मुताबिक नहीं ढाला। ये रब का वादा है, ये कुरान ऐसी किताब है, इसे जो भी इख्तियार करता है, अपनाता है, उसकी दुनिया भी कामयाब हो जाती है, आखिरत भी कामयाब इंशाअल्लाह जरूर होगी। और वो लोग मुबारकबाद के लायक हैं जिनका कुरान के साथ ताल्लुक है, और लोगों को कुरान के करीब कर रहे हैं, उनके बच्चों को कुरान की तालीम दे रहे हैं। लेकिन ये महज कुरान का हिफ्ज का लेना, ये असल मकसूद नहीं है। हिफ्ज का लेना मकसूद नहीं है, अगरचे ये किताब वो किताब है जिसके पढ़ने पर भी रब्बे जुल जलाल एक हरफ पे 10 नेकियां देते हैं। ऐसी कोई और किताब नहीं है, ऐसी और कोई चीज नहीं है जिसके पढ़ने से इस कदर नेकियां मिलती हूं। ये कुरान वाकियतन हकीकतन ऐसी किताब है, जब इसे हम पढ़ते हैं, बेसमझी भी पढ़ते हैं, समझते नहीं कुरान क्या कहता है, उसका तर्जमा नहीं जानते, मफहूम नहीं जानते, तब भी अल्लाह ताला हमें एक हरफ पढ़ने पर भी 10 नेकियां अता करते हैं। ये वो किताब है जो बड़ी बाबरकत है, जिस घर में ये किताब पढ़ी जाए उस घर में शैतान नहीं रहते, जिस घर में सूरह बकरा पढ़ी जाए उस घर से शैतान भाग जाते हैं। इतनी अजीम किताब है,
इतनी बाबरकत किताब है, पढ़ने पे अजर है। घर में पढ़े तो घर महफूज हो जाते हैं। आज बहुत से लोग शिकवा करते हैं कि उनके घरों पे किसी ने कुछ कर दिया है, जादू कर दिया है, तवीज डाल दिए हैं, ये किया है वो किया है। लेकिन ये कुरान ऐसी किताब है, खास तौर पर सूरह बकरा एक ऐसी सूरत है कि जिस घर में पढ़ी जाए उस घर में फिर शैतान का असर नहीं होता। इन्ना अखज़हा बरका, इस सूरह बकरा को पढ़ना बरकत का बायस है। वह तर कहा हसरा, इस सूरत को छोड़ देना घर में न पढ़ी जाए हसरत का बायस है। जब घर में मुसीबतें आती हैं, शैतानी असरात पैदा हो जाते हैं, फिर इंसान कहता है काश मैंने ये बात मानी होती, घर में सूरह बकरा पड़ी होती तो आज ये तकलीफें ये मुसीबतें ना आती। वला यस्ततीहु अलबतला, आपने फरमाया कि दुनिया के बड़े बड़े जादूगर इस सूरत के सामने कुछ नहीं है, इस सूरत का मुकाबला नहीं कर सकते हैं। इतनी अजीम सूरत है कि दुनिया के बड़े बड़े जादूगर भी इसके सामने बेबस। ये रब का इनाम है, उसने आपको तोहफे दिए हुए हैं अपने घरों को महफूज करने के लिए। इस कुरान को घर में पढ़िए, घर आपका बबरकत हो जाएगा, वहां शैतानी असरात खत्म हो जाएंगे और रब की बरकतें नाजिल होंगी। लेकिन जब हम इस कुरान को समझेंगे, कुरान हमें क्या कहता है, इसमें रब का क्या पैगाम है, उस पैगाम को मानकर अपनी जिंदगी पे नाफिज करेंगे, हमारी जिंदगी कुरान के मुताबिक होगी तो हमारा मुआशरा, हमारी कौम दुनिया की अजीम तरीन कौम बन जाएगी, बेनजीर कौम बन जाएगी। लेकिन शर्त है इस कुरान को पर अमल करने की। आपने फरमाया कि वो शख्स जो कुरान को पढ़ता है, इस पे अमल करता है, जब क़यामत के दिन रब की हजूर पेश किया जाएगा तो कोई और नहीं ये कुरान कहेगा। किससे कहेगा? जिसके ये कलाम है। कुरान रब से कहेगा कि ये जो बंदा तेरे सामने पेश किया गया है, इसे आज इज्जत का लिबास पहनाया जाए। कुरान कहेगा, रब से कहेगा जिसके कलाम में, और रब अपने कलाम की बात रद्द नहीं करेगा। कुरान शफात करेगा कि अल्लाह इस अपने इस बंदे को आज इज्जत का लिबास पहनाओ। वो दिन क्यामत का दिन जब किसी के जिस्म पे लिबास नहीं रहेगा, सब बेलिबास होंगे। तो जो हुफाज़े कुरान हैं, कुरान पे अमल करने वाले हैं, कुरान को पढ़ते भी हैं अमल भी करते हैं, रब ताला इनसे आवाज करेंगे, इनको इज्जत का जन्नत का लिबास पहनाएंगे। कुरान फिर कहेगा कि अल्लाह इससे बढ़ के इसकी और इज्जत की जाए, अल्लाह उसे जन्नत का लिबास पहनाएंगे। कुरान फिर कहेगा कि नहीं, इससे बढ़ के इसे आज इज्जत का ताज पहनाया जाए। क़यामत के दिन उस इंसान को इज्जत का करामत का ताज पहनाया जाएगा जो कुरान पे अमल करने वाला है। ये अमल करने वाले का अजर है, लेकिन जिसने इसे इस काबिल बनाया कि कुरान को समझे और फिर अमल करे, वो उसके उसाफ़ज़ा होंगे, उसके माँ बाप होंगे, इनका अजर अल्लाह के यहाँ तो बहुत ज़्यादा है। ये वो किताब है, वो कुरान है जो रब ने हमें अता किए हैं अपनी रहमत बना के, अपना फजल बना के। और यही कुरान जो हमारी दुनिया से मारता है, यही कुरान हमारी कब्र की जिंदगी को भी खुशनुमा बना देता है। वो कब्र की जिंदगी जहाँ कोई किसी का कुछ नहीं बना सकता, सब अपने अजीजों को अपने प्यारों को कब्र में दफन करके वापस आ जाते, वहां कोई चीज भी इंसान के साथ नहीं होती, उसके आमाल होते हैं, ये कुरान होता है। इस कुरान को पढ़ा था तो ये कब्र में उस इंसान का साथी बन जाता है, वो कब्र की तारीकी में उसके लिए नूर बन जाता है। उस कब्र में जहां कोई नहीं होता, खलवत होती है, ये कुरान उसका साथी बन जाता है, उसका दोस्त बन जाता है। और वहां कोई चीज ऐसे इंसान को, सांप हो, अजदहे हो, या कोई भी मुझी चीज हो, उस इंसान को कुछ नहीं कह सकती जिस इंसान ने जिंदगी में कुरान को पढ़ा था, इस पर अमल किया था। ये जिंदगी जो हमारी 60-70-100 साल की है, इसे हम कुरान के मुताबिक बना लें तो कब्र की जिंदगी जो ना मालूम कितनी सदियों में मुहित थी,
कितने सौ सालों पे, कितनी सदियों पे मुहित है, वो कब्र की जिंदगी भी इंसान के लिए एक बेहतरीन खुश नमाज जिंदगी बन जाती है, आराम दे जिंदगी बन जाती है। उसी को दुख नहीं होता, परेशानी नहीं होती, गर्मी नहीं होती, सर्दी नहीं होती है, बल्कि रब का रिज़्क आता है उसके पास। वो कब्र की जिंदगी में रब का रिज़्क खाता है, हासिल करता है, लेकिन हमें उसका शोर नहीं होता। हम नहीं जान सकते रिज़्क कैसा है, लेकिन रब ताला अपने उन बंदों को आलम बरज़ख में भी रिज़्क देता है जो कब्र की जिंदगी में होते हैं, लेकिन रब के प्यारे बंदे होते हैं। दुनिया भी संवर जाती है, आखिरत भी, कब्र भी संवर जाती है और आखिरत भी संवर जाती है। क़यामत के दिन जहाँ कोई किसी की शिफात नहीं कर सकेगा, हर शख्स डर रहा होगा कि मेरा क्या बनना है, नफ्सा नफ्सी का आलम होगा, हर इंसान को अपनी जात की फिक्र होगी कि मेरा क्या बनेगा। उस दिन बाप हो, भाई हो, खावंद हो, बीवी हो, दोस्त हो, कोई किसी के काम नहीं आएगा, किसी के करीब नहीं आएगा, अपने साथियों से भाइयों से मांगेगा। उस दिन ये कुरान आपका साथ देगा। वो क्यामत की हौल ना की, सूरज इतना करीब आ चुका होगा कि इंसान अपने पसीने में बह रहा होगा, ये कुरान उस दिन आपके लिए साहिबान बन जाएगा। सूरा आले इमरान, सूरा बकरा, ये सूरतें साहिबान बन के आपको साया देंगी, अपने साय में ले लेंगी, अपनी हिफाजत में ले लेंगी। सूरज की गर्मी तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ सकेगी। क्यामत के हौल लाखों से महफूज हो जाओगे, और यही कुरान की सूरतें आपका साहिबान बन के, आपका मुहाफिज बन के आपको रब के हजूर लेके जाएंगे, और रब से कहेंगे कि अल्लाह ये तेरा बंदा है, तूने मुझे भेजा था इनके पास, इन लोगों ने मुझसे बड़ी मोहब्बत की, मेरा एहतराम किया, मुझे पढ़ा, मुझे समझा, अपनी जिंदगी पे नाफिज किया, अल्लाह आज मैं तेरे इस बंदे की शिफात करती हूँ, इसे जन्नत में आलम का मता फरमा। आपने फरमाया कि जो कुरान है शाफी मुशफ़ाउ, ऐसा सिफारशी है जिसकी सिफारिश कबूल हो जाएगी, कोई शक नहीं, कुरान ने जिसकी सिफारिश कर दी उसकी सिफारिश कबूल हो जाएगी, बख्शा जाएगा। वह माहिर मुसद्दक, और कुरान ने जिसके बारे में कह दिया कि अल्लाह तेरा ये बंदा मुझ पर ईमान तो लाया था, मुझे पढ़ता नहीं था, मुझे समझता नहीं था, इसने नहीं समझा मैं क्या पैगाम लेके आया, कुरान को नहीं समझा, ना अमल किया, ऐ अल्लाह इसने मुझे छोड़ दिया था, मुझे पसे पुश्त डाल दिया था, मुझे फरामोश कर दिया था, आज इसको जहन्नम में भेजते। यही कुरान सिफारशी भी होगा, जन्नत में भिजवाने का सबब बनेगा, यही कुरान जहन्नम में ले जाने का सबब बनेगा। आपने फरमाया मन जालहु अमामहु, जो शख्स कुरान को अपना कायद बना ले, अपना पेशवा बना ले, इससे पूछ पूछ के कदम उठाए, इससे पूछ के जिंदगी गुजारे, मन जालहु अमामहु कादहु इला जन्ना, ये कुरान उसको जन्नत में लेके जाएगा। उस दिन कोई किसी का साथ नहीं देगा, लेकिन कुरान उसको अपने साथ लेके जन्नत में पहुंचाएगा। मन जालहु अमामहु कादहु इला जन्ना, मन जाला खल्फ ज़हरी साकहु इला नार, और जिसने कुरान को अपने पसे पुश डाल दिया, मानता था कुरान रब के कलाम है, घर में रखे भी थे, लेकिन अमल नहीं किया, जिसने कुरान की हिदायत को पसे पुश्त डाल दिया, साकहु इलन्नार, ये कुरान घसीट कर उसको जहन्नम में लेके जाएगा। ये वो कुरान है जिस पर हमारी नजात है, और जिसको छोड़ने पे हमारे लिए सख्त वईद और अजाब है। इसलिए कुरान को ये ना समझे कि मामूली चीज है, रब की नेमत है, और नेमत की हम कदर करेंगे अल्लाह हमें इज्जत देगा, लेकिन रब की नेमत की हम कदर नहीं करेंगे, उसकी बेकदरी करेंगे, तो रब को गजब तो आना ही है, फिर वो नहीं देखेगा ये कौन है जिसने मेरे कलाम की नकदरी की, मेरी नेमत को कबूल नहीं किया, मेरी नेमत की नकदरी की है, ये रब के किसी इनाम हकदार नहीं होगा, बल्कि उसके अजाब का गजब का हकदार होगा।
इसलिए ये रब की नेमत जो अल्लाह ने हमें अता की है इसकी कदर कीजिए। महज ये एहतराम नहीं किसे संभाल के कहीं ऊंचे मुकाम पे रख लिया, इसे पीठ ना हो हम इससे ऊपर ना बैठे, ये जहरी आदाब है, जहरी एहतराम है। हकीकी एहतराम ये है कि रब का ये पैगाम आया है, रब का कलाम है, हिदायत है, इसे अपनाइए, इसके मुताबिक जिंदगी गुजारिए। कुरान में है क्या? ये कोई किताब ऐसी नहीं है जो फलसफे की हो, जो हमें समझ ना आए। ये कुरान हिदायत है कि आपने जिंदगी कैसे गुजारनी है। सिर्फ इंसान को इंसान बनाने के लिए कुरान नाजिल किया गया। ये कुरान इंसान को एक अच्छा इंसान बनाता है, एक इंसान में अच्छी औसाफ पैदा करता है, उसके किरदार को, उसके अखलाक को, उसकी गुफ्तार को संवारता है। एक अच्छा इंसान बनने के लिए ये कुरान रब ने नाजिल किया है। दुनिया की बहुत से उलूम हैं, आप सीखिए, बच्चों को सिखाइए, इसका दीन इनकार नहीं करता, आपको रोकता नहीं है। दुनिया के सारे उलूम अपने बच्चों को सिखाइए, उन उलूम के सिखाने पे अपना माल खर्च कीजिए, लेकिन अपने बच्चों को इंसान बनाने के लिए सिर्फ एक किताब है, ये कुरान हकीम। वो नसाब जो आपके बच्चे स्कूलों में पढ़ते हैं वो आपके बच्चों को इंसान नहीं बनाता। एक डॉक्टर डॉक्टर बन जाता है, लेकिन एक डॉक्टर में इंसानियत, एक डॉक्टर में इंसानी हमदर्दी, इंसान की खैर ख्वाही, मरीज के साथ हमदर्दी, ये कुरान सिखाएगा। वो लोग, वो डॉक्टर जो डॉक्टर बन जाते हैं लेकिन कुरान को नहीं पढ़ते, कुरान से इंसानियत नहीं सीखते, वो आज देख लें किस तरह इंसानों को लूटते हैं। जिनके नजदीक फीस मुकदम है, मरीज की जान बचाना, ऑपरेशन करना, इलाज करना, ये मुकदम नहीं है, पहले फीस अदा कीजिए, उसके बाद आपको देखा जाएगा। ये इंसानियत कौन सिखाएगा? ये दुनिया के कॉलेज, दुनिया की यूनिवर्सिटियां और दुनिया के स्कूल नहीं दिखाएं बच्चा आपके बच्चों को सिखाएंगे। ये इंसानियत, इंसानी हमदर्दी, एक दूसरे से खैर ख्वाही, प्यार मोहब्बत, ये सब कुछ हमें कुरान सिखाता है। कुरान सिखाता है कि माँ बाप का मुकाम क्या है, माँ बाप की इज्जत कितनी करनी है, खिदमत कैसे करनी है। दुनिया के सारे उलूम आप देख लीजिए, जहां जहां लोग अमेरिका से पढ़ के आते हैं, बरतानिया से पढ़ के आते हैं, वहां क्या चीज है? कोई माँ बाप की इज्जत नहीं है, माँ बाप का मुकाम नहीं है। यहाँ का कानून ये है कि अगर बच्चा बालिग हो जाए माँ बाप उससे रोक नहीं सकते कि तुम कहाँ गए थे और क्यों गए थे। वहां माँ बाप की जवान बेटी किसी फ्रेंड बॉय के साथ बाहर चली जाए, रात बाहर गुजार के आए, माँ बाप को जुर्रत नहीं है कि अपनी बेटी को रोक सके। वो कानून कहता है कि जिस माँ बाप ने अपनी बेटी को, अपने बेटे को किसी काम से रोका या टोका, वो माँ बाप जेल में होंगे और बेटे और बेटी आजाद होंगे। ये तहजीब है जो दुनिया के इल्म सिखाते हैं, लेकिन माँ बाप की इज्जत क्या है, माँ बाप का मुकाम क्या है, ये सिर्फ कुरान है जो हमें सिखाता है। हम यूरोप को, मगरब को देखते हैं हसरत की निगाह से, काश हम भी वैसे हो जाएं जैसे वो है। वो दूर के डोर सुहाने होते हैं, वो मुआशरा है जहां बुढ़ापे में माँ बाप को घर से निकालकर ओल्ड होम में छोड़ दिया जाता है। बुढ़ापे के आलम में माँ बाप तरसते हैं अपने बच्चों को देखने से, अपने बच्चों से बात करने पे। आखिरी वक्त आ जाता है लेकिन औलाद पास नहीं होती। अपने माशरे को देख लीजिए, हमारे अंदर कितनी मोहब्बत थी औलाद में माँ बाप के लिए, कितना एहतराम था माँ बाप के लिए, खिदमत करते थे माँ बाप की। लेकिन जूं जूं हम पर यूरोप का, मगरब का असर होता जा रहा है, हम वो तहजीब अपनाते जा रहे हैं, आज हम भी मोहताज हो गए हैं अपने शहरों में ओल्ड होम बनाने के लिए। आज हमारे बड़े बड़े शहरों में ओल्ड होम बन गए हैं कि जब औलादें माँ बाप को बर्दाश्त न करें, माँ बाप को अपने घर में न रख सकें, जब बहू अपनी सास को घर से निकाल दे, जब बेटा अपने बाप को बर्दाश्त न करे, तो इन बूढ़े माँ बाप को कहीं बाहर फिरने के बजाय ओल्ड होम में छोड़ दिया जाए। अब हमारे अंदर भी ये चीज आ गई है।
ओल्ड होम्स का होना एक मुसलमान माशरे के मुंह पे तमाचा है, अच्छी चीज नहीं है। हमारे मुंह पे तमाचा है कि तुम कैसी कौम हो, कैसे इंसान हो, कैसी औलाद हो कि बुढ़ापे में माँ बाप को संभाल नहीं सकते। जिस माँ बाप ने तुम्हें संभाला था जब तुम खा नहीं सकते थे, पी नहीं सकते थे, चल नहीं सकते थे, और तुम्हारी माँ ने अपनी जान पे खेल के तुम्हें जन्म दिया था, तुम्हें वजूद दिया था, वो माँ बाप भूल गए? उनका मुकाम कोई नहीं है, उनकी हैसियत कोई नहीं है। आज वो माँ बाप तरसे खाने के लिए, जिस माँ ने अपने बच्चे की पैदाइश से पहले उसकी खुराक का इंतजाम किया था, जिसने अपने खून को दूध बना के अपने पेट के अंदर अपने बच्चे को खुराक दी थी, आज वो बच्चा माँ बाप को भूल जाए, उन्हें याद ना करे, उनकी खिदमत ना करे, ये इस्लाम नहीं है। ये कुरान है वो किताब जो सिखाती है हमें, हमारे बच्चों को सिखाती है कि माँ बाप की इज्जत क्या होती है, माँ बाप का मुकाम क्या है, बहन भाइयों के रिश्ते क्या होते हैं। ये दुनिया के अलूम नहीं बताते रिश्ते क्या हैं, इनका क्या तकद्दस है, इनके क्या हुरमत। किसी भी गैर मजहब में रिश्ते मौजूद नहीं है, कोई चचा है, मामू है, खाला है, फूफी है, कुछ नहीं है। वहां कोई अगर है तो बॉयफ्रेंड है, गर्लफ्रेंड, और कुछ नहीं। वहां तो आज ये रिश्ता मियां-बीवी खत्म हो चुका है, वहां निकाह भी नहीं होते, बगैर निकाह के जिंदगी गुजारते हैं। वो मुआशरा बड़ा हुसैन मुआशरा नजर आ रहा है, ये वो मुआशरा है जो कुरान की तालीम से दूर है। यहाँ लोगों ने निकाह छोड़ दिए, निकाह भी नहीं करते, बाप माँ क्या है कोई नहीं जानता, रिश्ते सारे खत्म हो चुके हैं। सिर्फ इस्लाम का इम्तियाज है कि रिश्तों की तालीम देता है, रिश्तों का तकद्दस सिखाता है, इनकी हुर्मत सिखाता है कि भाई का क्या मुकाम है, बहन की क्या इज्जत है, चचा बाप बराबर होते हैं, इनका एक जैसा मुकाम है। हमें ये दीन सिखाता है, कुरान सिखाता है। अपने बच्चों को सारे लोग सिखाइए, किसमें कोई माने नहीं है, कोई नहीं आपको रोकता, लेकिन अगर आप बुढ़ापे के आलम में अपने बच्चों का प्यार चाहते हैं, अपने बच्चों की मोहब्बत चाहते हैं, अपने बच्चों को अच्छा इंसान बनाना चाहते हैं, तो अज़राहे करम अपने बच्चों को कुरान की तालीम दीजिए, खुद भी पढ़िए कुरान कहता क्या है। महज इसकी तलावत काफी नहीं है, अदर का बायस तो होगी, लेकिन आपकी जिंदगी में तब्दीली तब आएगी जब आप कुरान को समझेगी। इसने हिफ्ज़ कुरान से एक कदम आगे बढ़िए, अपने बच्चों को कुरान की तालीम, कुरान के आदाब सिखाने के लिए इहतमाम कीजिए। मैं नहीं कहता कि अपने बच्चों को आलिम बनाइए, मौलवी बनाइए, ये तो किस्मत की बात होती है जिसे अल्लाह तौफीक अता कर दे, लेकिन कम से कम इंसान जरूर बनाइए उसे, और इंसान बनाने के लिए कोई किताब नहीं है सिवाय कुरान की। ये कुरान है जो रब ने इसलिए नाजिल किए थे कि इंसान अच्छे इंसान बन जाए। रब ने इंसान को बना दिया, इसमें सारी खूबियां खामियां डाल दी, अच्छे औसाफ डाल दिए, बुरे औसाफ डाल दिए, अब इन सब को मुतवाजन बनाना है, इनमें तवाजुन कायम करना, ये इंसान की जिम्मेदारी है। उसको समझा दिया कि ये मेरी हिदायत है, ये मौइज़ा है, ये नसीहतें हैं, ये हिदायत है, इसको देखकर अपने आप को संवारिए, अपने आप को बनाइए, अच्छे इंसान बन जाइए। एक अच्छा इंसान ही मुसलमान होता है, मुसलमान किसी दूसरे को तकलीफ नहीं देता, अजियत नहीं देता, उसके हाथ और जबान से किसी को दुख नहीं पहुँचता। ये कौन सिखाएगा हमें? दुख नहीं देना किसी को, अजियत नहीं देनी है, ये दुनिया के उलूम नहीं, ये स्कूल और मदरसे नहीं, बल्कि कुरान की तालीम, दीन की तालीम हमें सिखाएगी कि कैसे मुसलमान बनाना है, कैसे इंसान बनाना है। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें तौफीक अता फरमाए। इस मुनासबत से कि हमारे इन अजीज बच्चों ने कुरान हिफ्ज़ किया है, खुशी का मौका है बच्चों के लिए भी, उनके माँ बाप के लिए भी, उस्ताज़ के लिए भी, हम सब के लिए भी। अल्लाह ताला इन सब को अजर अजीम अता फरमाए। ये उस्ताज़ ये इदारे जो ये काम कर रहे हैं, ये भी रब का हम पर एक इनाम है, उसने हमें ये चीज़ अता की है कि हम अपने बच्चों को संवारना चाहें। तुम्हारे पास उसके मौके मौजूद हैं, जगह मौजूद हैं जहाँ अपने बच्चों को अपनी तालीम दिलवा सकते हैं, जो तालीम हमारी दुनिया भी कामयाब कर दे, आखिरत भी कामयाब कर दे, और वो माँ बाप
ये समझे कि रब का उन पर इनाम है, जिसको रब ने तौफीक दी है अपने बच्चों को इस काम की कि उन्हें कुरान हिफ्ज़ करवाएं। ये रब की एक नेमत है, ये रब का फजल है, वो हर एक कोता नहीं करता। दुनिया में बहुत कम लोग हैं, बहुत कम माँ बाप हैं जिनके दिल में ये ख्वाहिश पैदा होती है, ये तड़प पैदा होती है कि हमारे बच्चे भी कुरान को सीखें, कुरान को पढ़ें, ताकि इनकी दुनिया भी संवर जाए और हमारे मरने के बाद ये लोग, ये बच्चे हमारे लिए इस्तगफार करें, दुआ करें। वो बच्चे जो दीन से दूर हैं, कुरान से दूर हैं, वो माँ बाप के मरने के बाद लोगों से कुरान मांगते हैं, हमारी वालदा का इंतकाल हो गया है, हमें कुछ कुरान दे दो। वो पढ़े पढ़ाए कुरान लोगों से मांगते हैं। आज ये ज़माना आ गया है, पहले ये बात नहीं थी, लेकिन अब ये ज़माना आ गया कि औलाद पढ़ सकती नहीं है, लोगों से पढ़े पढ़ाए कुरान लेके चाहती है कि हमारे माँ बाप को पहुँच जाए, लेकिन ऐसा होता नहीं है। इसलिए आप चाहते हैं कि हमें हमारे मरने के बाद हमारे अजर में, नेकियों में, दर्जात में इजाफा हो, तो फिर आज अपने बच्चों को कुरान सिखाइए, पढ़ाइए, कल इनका ये अमल आपके लिए ज़खीरे आखरत होगा, आपके दर्जात की बुलंदी का सबब होगा। तो ये वो माँ बाप नहायत ही खुश नसीब हैं, उनको बहुत मुबारक हो, अल्लाह ताला उनकी ज़िंदगी को बाबरकत बना दे, उनकी औलादों को मज़ीद नेक बना दे। इस ख़ानदान में, जिन जिन ख़ानदानों में हुफाज़ कुरान हैं, अल्लाह ताला इन हुफाज़ के ज़रिए उस ख़ानदान की हदायत दे दे, हदायत का ज़रिया बना दे, जिस घर में वो बच्चा चला जाए जिस जो कुरान को जानता है, पढ़ा है, तालीम जिसने ली है, वो एक पूरे ख़ानदान को संवार देता है। ये ऐसी किताब है, किताब अगर पढ़ लें तो ख़ानदान संवर जाता है। कुरान का एक आलिम किसी घर में पैदा हो जाए, वो ख़ानदान संवर जाता है। इसलिए रब का ये बहुत बड़ा इनाम है और बहुत बड़ी नेमत है, जिस घर में को हाफिज़ कुरान हो, कुरान को पढ़ने वाला, कुरान को जानने वाला मौजूद हो, ये बड़ी सआदत है। और वो लोग बाइस बहुत बड़े सईद हैं, बासआदत हैं, जिनको अल्लाह ने नेमत अता की है। अल्लाह ताला इन सब को अजर अजीम अता फरमाए, इनकी दुनिया भी हुसैन बनाए, आखिरत भी हुसैन बनाए, और उन लोगों को भी अल्लाह तौफीक दे जिनके अंदर, जिनके औलादों में अभी तक कोई हाफिज नहीं है। वाल बला अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिक यौमिद्दीन अल्लाहुम्म लकल हम्दु कमा तुहिब्बु वतर्दा اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا الى انفسنا طرفه عين واصلح لنا شاننا كله لا اله الا انت اللهم انا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاعه نقمتك وجميع سخطك يا الله بہت مہربان ہے اپنے بندوں سے بڑی محبت کرنے والا ہے اے اللہ ہم تیرے بندے ہیں تجھ پہ ایمان لانے والے ہیں اے اللہ بے شک ہم گنہگار ہیں اے اللہ ہم سب کے تمام گناہوں کو معاف فرما دے ہمیں گناہوں سے پاک کر دے اے اللہ ہم نے جو بھی گناہ کیے ہیں تیری معصیت کی ہیں ہم نے برے اعمال کیے ہیں اے اللہ ہمیں گناہوں کے برے اثرات سے برے اعمال کے برے نتائج سے ہمیں محفوظ فرما اے اللہ ہمیں گناہوں سے بچنے کی دور رہنے کی توفیق عطا فرما ہمیں نیک اعمال کی توفیق دے اے اللہ ہمیں اپنے دین کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما اپنے قرآن کو پڑھنے کی سمجھنے کی اسے اپنانے کی توفیق عطا فرما اے اللہ قرآن ہمارا ساتھی بن جائے اے اللہ قرآن ہمارا ساتھی بن جائے ہمارا محافظ بن جائے اس سے ہم دنیا میں بھی ہدایت لیں اور اللہ قیامت کے دن بھی یہ قرآن ہمارا لیے شافع بن جائے شافع مشفع بن جائے ہمارا قائد بن جائے ہمیں جنت لے جانے والا بن جائے اے اللہ تو ہی توفیق دینے والا ہے ہمیں توفیق عطا فرما ہم قرآن سے محبت کریں قرآن کو سمجھیں قرآن پہ عمل کریں اپنے بچوں کو قرآن کی تعلیم دلوائیں اے اللہ اپنے معاشرے کو سنوارنے کے لیے ہمیں توفیق عطا فرما اے اللہ ہمارے عزیز بہن بھائی جو بیمار ہیں سب کو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرما اے اللہ سب کی تکلیفیں دور فرما
हम सबको हमेशा अपनी हिफाजत में, अपनी अफियत में, अपनी अमान में रख। हम सब के तमाम दुख दर्द, बीमारियाँ, तकलीफ़ें, परेशानियाँ, गम दूर फरमा। ऐ अल्लाह, हम सब की तमाम नेक हाजात पूरी फरमा। ऐ अल्लाह, ये तेरे बंदे तेरे घर में जमा हैं, हाथों को उठा के तुझसे मांग रहे हैं। ऐ अल्लाह, इनके दिल में, इनके दिलों में जो भी हाजात हैं, तमन्नाएँ हैं, तू जानने वाला है। ऐ अल्लाह, तू दिलों के राज जानता है। तेरे इन बंदों के दिलों में जो भी हाजात हैं, तमन्नाएँ हैं, तू जानता है। ऐ अल्लाह, इन सब अपने बंदों की तमन्नाएँ पूरी फरमा, इनकी हाजात पूरी फरमा, इनकी मुश्किलें आसान कर दे, इनकी परेशानियाँ दूर कर दे। ऐ अल्लाह, हम सबको हलाल की वसी रोज़ी अता फरमा। हम तेरे बंदे हैं, तेरे मोहताज हैं, तू हमारा मालिक है, हमारा राजिक है। अल्लाह, हमें हलाल की वसी रोज़ी अता फरमा, हमें किसी और का मोहताज न बना। ऐ अल्लाह, हमारे वो अजीज़, वो बहन भाई, माँ बाप जो हमसे जुदा होकर तेरे पास पहुँच गए, अल्लाह सबके गुनाहों को माफ़ फरमा, सबके दर्जे बुलंद फरमा, सबकी नेकियां कबूल फरमा, गुनाहों को माफ़ फरमा दे। ऐ अल्लाह, सबको कब्र के अजाब से, जहन्नम के अजाब से बचा के जन्नत वाला मुकाम अता फरमा। हमें भी तौफीक दे, जो बकिया ज़िंदगी है तेरी इताअत में गुजरे, हमें मौत आए तो ईमान की हालत में, तेरी इताअत की हालत में आए। ऐ अल्लाह, हमारी औलादों को नेक बना दे, आँखों की ठंडक बना दे, दिल का सुकून बना दे। ऐ अल्लाह, हमारी औलादों को वो नेक अच्छे काम करने की तौफीक अता फरमा, जिससे दुनिया में माँ बाप का नाम रोशन हो, उन्हें खुशी हासिल हो, मुसर्रत हासिल हो, जिससे क़यामत के दिन माँ बाप की निजात हो जाए। ऐ अल्लाह, हमारे वो अजीज़ बहन भाई जो औलाद की नेमत से महरूम है, अल्लाह उन्हें भी सहबी औलाद बना दे, उन्हें भी नेक बेटे बेटी अता फरमा, और अल्लाह सबकी औलादों को माँ बाप के लिए खुशी का, मुसर्रत का सामान बना दे। ऐ अल्लाह, जो हाफिज़ कुरान बने हैं, अल्लाह इनकी मेहनत कबूल फरमा, इनकी भी, इनकी उसाज़ा की, इनके माँ बाप के जज्बात को अल्लाह कबूल फरमा, और अल्लाह इन सब के लिए खैर का, बरकत का बायस बना दे। ऐ अल्लाह, ये कुरान सब की हिदायत का सामान बना दे। ऐ अल्लाह, हम सब की औलादों को नेक बना दे। ऐ अल्लाह, जो लोग ऐसे इदारों से तआवुन कर रहे हैं, अल्लाह उनको भी खुशियाँ अता फरमा, उनके माल में बरकत नाजिल फरमा। ऐ अल्लाह, उनकी ज़िंदगी मुबारक कर दे, इन दारों को कायम रख। ऐ अल्लाह, जो तेरे बंदों को संवारने के लिए, तेरे बंदों को तेरा दीन सिखाने के लिए काम कर रहे हैं, ऐ अल्लाह इन्हें कायम दायम रख। ऐ अल्लाह, पाकिस्तान की हिफाजत फरमा, आलम इस्लाम की हिफाजत फरमा, मुसलमान जहाँ भी मजलूम है, ऐ अल्लाह उनकी इमदाद फरमा। ऐ अल्लाह, पाकिस्तान इसकी हिफाजत फरमा, इससे इस्लाम का मजबूत किला बना दे, इसे हर शख्स से महफूज फरमा। ऐ अल्लाह, पाकिस्तान के हालात को बेहतर बना दे, अमन कायम कर दे। ऐ अल्लाह, सुकून कायम कर दे। ऐ अल्लाह, हमें भी नेक बना दे, हमारे हाकिम भी नेक बना दे। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम, वतुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। आमीन।